सो यो व्हाट्सअप गाइस। सो आज की इस वीडियो में हम थर्मल पेस्ट कैसे लगाते हैं, सही प्रोसेस क्या है, यही आज बात करने वाले हैं। तो देखिए, पहले इसका थर्मल पेस्ट जो पहले का था, मीन्स जो पहले लगा हुआ था कंपनी फिटेड, वो पूरा सूख के एकदम लेयर बन गया। इसके ऊपर एक लेयर बन गया और प्रोसेसर के ऊपर भी एक हल्का सा माइनर लेयर है। ठीक है, तो इसको पहले आपको अच्छे से क्लीन करना है। ठीक है, क्लीन करने के बाद मैं दिखाता हूँ। सो गाइस, क्लीनिंग हो चुका है। इतना क्लीनिंग ज़रूरत नहीं है। मीन्स क्लीनिंग हल्का जो लेयर है वही सिर्फ उठाना है। ठीक है, मैंने इसके कुछ ज़्यादा ही रगड़ाई कर दिया है। ठीक है, तो इसको छोड़िए। तो अगर आपका मदरबोर्ड के साथ वैसे कुछ एक्स्ट्रा ऐसे देते हैं, ठीक है, ऐसे देते हैं, तो ये एक कंप्यूटर के लिए होता है। ठीक है, ऐसे कुछ एक्स्ट्रा जब आप खरीदते हैं मदरबोर्ड तो ये एक्स्ट्रा दे देते हैं। ठीक है, और दूसरा बात कि 100 रुपये में या फिर इससे 250 रुपये में, ऐसे रुपये में आपको थर्मोपेस्ट मिल जाता है। ठीक है, तो वहाँ से आप खरीद लीजिएगा। मेक श्योर कि ये ओरिजिनल हो। ठीक है, तो अभी मैं मेन पीस सिस्टम को ऊपर लेके आके समझाता हूँ कैसे करना है। तो सिस्टम ये रहा। ठीक है, इसके ऊपर लेयर है जो कि मैंने क्लीन कर दिया है। ठीक है, तो अब इसको पन्नी को फाड़ते हैं। ठीक है, ये एक सिस्टम के लिए होता है। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा था तो मैं इसको फाड़ लेता हूँ जल्द से। अगर ऐसा सिस्टम है तो ज़्यादा कुछ नहीं करना, सिर्फ इसको इससे पेस्ट करके गिरा देना है। दिखाता हूँ, ऐसा है, ऐसा लेना, ऐसे करके पूरा एकदम जितना एंड तक होता है इतना आपको बीच में लगाना है, एकदम बीच में। ये और लग गया है इसका। तो कैमरा हिल गया, तो फाइनली ये डन हो गया। तो इसको फेंकते हैं। अभी मेन जो फैन होगा वो डायरेक्टली फिट हो जाएगा, इतना तक रखना है। ठीक है, और अगर आपका जब आप बाहर से खरीदेंगे तो आपको बहुत सारा एक साथ मिलेगा। आपको बीच में सिर्फ थोड़ा सा, एक बूंद से थोड़ा सा ज़्यादा देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना है। ठीक है, मैं आपको और भी क्लियरली समझाता हूँ। समझिए, यहाँ पर जैसे कि मान लीजिए ये मेरा प्रोसेसर है। ठीक है, तो प्रोसेसर के जब आपको मिलेगा तो आप यहाँ पर एक बूंद से थोड़ा सा ज़्यादा देंगे, इतना बस, और इतना नहीं देना, और इससे ज़्यादा नहीं देना है। अगर ज़्यादा देंगे तो ये फैल जाएगा, बाहर चला जाएगा, फिर जो पेस्ट है वो बाहर चला जाएगा और वो पेस्ट किसी काम का नहीं रहेगा। ठीक है, तो और कुछ लोग ऐसे भी करते हैं कि लेते हैं ये प्रोसेसर साइड में डबल बूंद दे देते हैं, और ऐसा। तो इससे क्या होता है, जो साइड में जो आपने दिए हैं वो सारे यहाँ पर फैल जाएगा। वो जो पेस्ट होगा वो बाहर निकल जाएगा, वो बीच में नहीं रहेगा। पेस्ट यहाँ पर चाहिए, साइड में नहीं चाहिए, बीच में चाहिए। तो बीच में रखने के लिए आपको बीच में ही देना पड़ेगा, ताकि ये जब आप फैन रखें तो ये कॉम्प्रेस होकर सिर्फ अंदर ही अंदर रहे, ये बाहर ना जाए। सो वही मैंने यहाँ पर किया कि मैंने इसको बीच में रखा, क्योंकि पैकेट के अंदर हिसाब बराबर होता है। ठीक है, तो मैं इसको थोड़ा सा फैला दिया, लेकिन जब कंप्रेस करेंगे तो ये साइड में नहीं जाएगा।
ठीक है। तो अभी फैन को फिटिंग करते हैं। सो अभी आप देखिए अच्छे से कि मैं कैसे कैसे इसको फिट कर रहा हूँ। मैं कुछ बोलूँगा नहीं, आप अच्छे से वीडियो को देखिए कि मैं कैसे फिट कर रहा हूँ। और फिर आप लास्ट में एंड में आप ये भी दिखाएंगे कि ये मेरा क्या प्रॉब्लम सच्ची में सॉल्व हुआ है क्या।
सो हम अभी देख पा रहे हैं कि मेरा ये जो प्रॉब्लम है ये सक्सेसफुली सॉल्व हो चुका है। और ये अगर आप मैक्स टू मैक्स फुल प्रेशर देते हैं CPU को तो ये मैक्स 70 जाएगा, इससे ऊपर नहीं जाएगा। ठीक है, 80 तो कभी भी नहीं जाएगा। 75 अगर रूम का टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो जा सकता है, लेकिन 80 कभी भी नहीं जाएगा। ठीक है, अगर 80 जा रहा है दैट मीन्स आपका प्रॉब्लम सॉल्व में कुछ ना कुछ फॉल्ट है, तो आप ज़रूर चेक कीजिए। फैन का टाइटनेस चेक कीजिए कि ये टाइट हुआ क्या है, या फिर आपने थर्मल पेस्ट कुछ ज़्यादा ही कम दे दिया है तो फिर से खोल के एक बार चेक कीजिए। ठीक है, देन ये अगर कम होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा 40-45 ऐसा कुछ रहेगा। अगर आप एसी उस रूम में जिस रूम में आपका कंप्यूटर इस रूम में एसी है तो वो और भी अच्छा है, तो और भी डाउन रहेगा। तो ये वेरी टू वेरी करता है, लेकिन कम रहना चाहिए, 50 के नीचे रहना चाहिए। अगर 50 से ऊपर है आइडियली कोई भी लोड ना देके देन फिर आपका ये प्रॉब्लम है, तो आपको चेक करना चाहिए। ठीक है, सो आज की इस वीडियो में ये इतना तक ही। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी नए रिसर्च में। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। दिन कर लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दीजिएगा।